एक फ्रेंड्स टाटा अल्ट्रोज की मैं अनोइंग चीज़ आपको दिखाता हूँ। जब आप रिवर्स पे शिफ्ट करते हो ये इतनी गंदी सी आवाज़ आती है। ये बहुत गंदी आवाज़ है, ये बंद भी नहीं हो रही। मैंने ट्राई भी कर लिया, सेटिंग्स में जाके देख लूँ कहीं, जी, कुछ भी नहीं मिला। मुझे तो बहुत ख़राब लगती है आवाज़। बहुत खराब आवाज़ है ये तो। पता नहीं टाटा को क्यों लग रहा है कि इतनी लाउड आवाज़ देना बहुत ज़रूरी है रिवर्स करते टाइम, बट आराम से स्मूथ साउंड होती है, एक अच्छी सी साउंड दे दो। एक हल्का सा बीप दे दो कि आप रिवर्स कर रहे हो। वैसे आपको पता ही है आप रिवर्स कर रहे हो, तो ये क्या है यार। मैं फिर से सुनाता हूँ आपको। देखो, ये मैं न्यूट्रल पे आया, ये देखो इतना लंबे साउंड की ज़रूरत क्या है यार।